सतर बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना। राज्य में आगामी 2 दिन जाए विभिन्न जिले में भयंकर कालबैशाखी संभावना। जारी है येलो अलर्ट। एसबू जिला को सतर्क सूचना। जानिबा संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु। जदि पाउछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ये चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखर आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे राज्य में लागि रहिछि कालबैशाखी जनित वर्षा। सकाळु खरा गुळुगुळी अनुभूत होउथा बेले अपराह्न समय गोटे आसुछि कलाहांडिया मेघ। एथिस राज्यर विभिन्न स्थान में प्रचंड घड़घड़ी बिजुली सह वर्षा हेउछि। एही कालबैशाखी जनित वर्षा को दृष्टि रखी आगामी 2 दिन पर पानीपाग केन्द्र पक्षरु विभिन्न जिला को येलो अलर्ट जारी कर जाइछे। तेबे वर्षा समय घंटाप्रति पवन बेग 50 रु 60 किलोमीटर बेगरे बहिबार संभावना रहिछि बोली पानीपाग विभाग पक्षरु कुआ जाइछे। तेबे आसंता 12 तारिख पर्यंत कालबैशाखी जनित वर्षा को दृष्टि रखी 17 जिला को येलो अलर्ट जारी कर जाइछे। उक्त जिलागुड़िक हेउछि कोरापुट, नवरंगपुर, रायगड़ा, गजपति, कंधमाल, गंजाम, नयगढ़, खोर्धा, पुरी, जगतसिंहपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, ढेंकानाल, जाजपुर, भद्रक, केन्दुझर, बालेश्वर और मयूरभंज। सेहीपरि आसंताकाली 9 जिला को येलो अलर्ट जारी कर जाइछे। मालकानगिरी, कोरापुट, नवरंगपुर, रायगड़ा, गजपति, कलाहांडी, कंधमाल, मयूरभंज और केन्दुझर। तेबे एही समय वज्रपातर विपद थिबारु ए समस्त जिला पई हाई अलर्ट जारी कर जाइछे। तेबे पुणी वर्षा परे फेरुछि खरा। अस्तव्यस्त करिबो हीट वेव। सावधान, घरु बाहरिबा मना। सतर्क सूचना।